الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على آله وصحبه وبارك وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله لرضا سب چلے مدینے جاتے ہیں میں بھی آؤں
से रट लगाते हैं, मैं भी आऊंगा से रट लगाते हैं, मैं भी आऊंगा मदीने काफिले जाते हैं, मैं भी आऊंगा। الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم النبيين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف، مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آخری نبی مکی مدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا مجھ پر درود پڑھنا تمہاری دعاؤں کا محافظ ہے اور تمہارے رب کی رضا کا باعث ہے اور تمہارے اعمال کے لیے طہارت ہے۔ ہم درود پاک پڑھتے ہیں، اس کی برکت سے ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو درود پاک پڑھنے کی برکت سے ہمیں اللہ پاک کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمارے جو اعمال ہیں انہیں اس کی برکت سے پاکیزگی نصیب ہوتی ہے۔ حکم حق ہے پڑھو درود شریف، چھوڑو مت غافلو درود شریف، پڑھ کے ایک بار پاؤ دس رحمت، خوب سودا ہے لو درود شریف، گر پڑھے صدق دل سے کافی ہے جملہ حاجات کو درود شریف، جس سے لوہا سا دل بنے سونا، جس سے لوہا سا دل بنے سونا ہے وہ اکسیر لو درود شریف، آخرت کے سفر کو اے بے دل توشہ تم لے چلو درود شریف۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ سورہ فجر کی آیت نمبر 21 سے اختتام تک یہ آیات ہم سنیں گے اور اس میں جو قیامت کا بیان ہے وہ ہم سنیں گے، اور قیامت کے روز جہنم کو میدان قیامت میں لایا جائے گا اس کا منظر کیا ہوگا ہم یہ سنیں گے، اور جو ایمان والے ہیں، اچھے اعمال کرنے والے ہیں، ان پر اللہ رسول کی کیسی مہربانیاں کس کس انداز سے قیامت کے روز ہوں گی، نزا کے وقت ہوں گی، موت کے وقت ہوں گی، قیامت کے روز ہوں گی، یہ بھی ہم انشاءاللہ الکریم سننے کی سعادت حاصل کریں گے۔ ایک بزرگ مشہور ولی اللہ حضرت ربی بن حسین رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ایک دن انہوں نے ایک لباس پہنا ہوا تھا جو لچکدار تھا، آستینہ اس کی جو آستین ہے اس کو کھینچتے تو وہ ناخنوں تک آ جاتی، اور لٹکتی چھوڑ دیتے تو وہ آستین کلائیوں تک آ جاتی، یعنی اوپر ہو جاتی تھی۔
तो हजरत रबी बिन खुसैम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब कमीज की सफेद रंगत देखी तो अपने आप को कहा, ए उबैद, अपने रब के लिए तवाजो अख्तियार करो। फिर कहने लगे, एक गोश्त पोस्त, एक खून, जब पहाड़ों को चलाया जाएगा उस वक्त तेरा क्या हाल होगा, क़यामत के रोज जलजले आ जाएंगे, तेज हवाएं चल रही होंगी और बड़े बड़े मुस्तहकम पहाड़ हवा में उड़ने लगेंगे जैसे रुई उड़ती। तो हजरत रबी रहमतुल्लाह ताला ले अपने आप को फरमा रहे हैं कि पहाड़ उड़ते होंगे, तेरा क्या हाल होगा। और फिर आप तिलावत करने लगे, कल्ला इदा दुक्कत अर्दु दक्कन दक्का वजा रब्बुक वल मलक सफ्फा सफ्फा وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ। हाँ हाँ, जब जमीन टकरा कर रेजा रेजा कर दी जाएगी और तुम्हारे रब का हुक्म आएगा और फरिश्ते कितार दर कितार आएंगे और उस दिन जहन्नम लाई जाएगी। क़यामत के दिन जमीन टकरा कर पाश पाश हो जाएगी, कोई पहाड़ बाकी नहीं रहेगा, कोई इमारत बाकी नहीं रहेगी, कोई गार, कोई इमारत, कोई प्लाजा, कोई पुल बाकी नहीं रहेगा। जब हजरत इसराफील अलैहि सलाम सींग नुमा चीज के अंदर फूंक मारेंगे तो पहले हल्की सी आवाज पैदा होगी, बारीक सी, उसके बाद वो आवाज बढ़ती जाएगी, गूंजती जाएगी, यहां तक के पूरी दुनिया में तहलका मच जाएगा और जमीन पर शदीद जलजला आ जाएगा और जमीन टकरा कर पाश पाश कर दी जाएगी। जब दूसरी मर्तबा हजरत इसराफील अली सलाम अल्लाह के हुक्म से सूर फूकेंगे तो जमीन लोहे की तरह सख्त हो जाएगी और मैदे की रोटी की तरह चिकनी और साफ हो जाएगी। बड़े बड़े पहाड़, ऊंचे ऊंचे टीले, ये सब क्यामत के रोज हमवार हो जाएंगे, प्लेन जमीन हो जाएगी। क्यामत के इस मंजर को कुरान पाक की मुख्तलिफ आयतों में, मुख्तलिफ सूरतों में बयान किया गया। सूरह नाजियात की आयत नंबर 6 और 7 में इरशाद हुआ, यौम तरजुफुर राजिफा तत्बाउ हर रादिफा, जिस दिन थर थराने वाली थर थराएगी, उसके पीछे आएगी पीछे आने वाली। सूरह हाक़ा की आयत नंबर 14 में इरशाद हुआ, वहुमिलतिल अर्द वल जिबालु फदुक्कता दक्कतन वाहिदा, और जमीन और पहाड़ उठाकर एकदम चूरा चूरा कर दिए जाएंगे, तो उस दिन वाके होने वाली वाके हो जाएगी। सूरह वाकिया की आयत नंबर 5 में इरशाद होता है, इदा रुज्जतिल अर्दु रुज्जा वबुस्सतिल जिबालु बस्सा फकानत हबाअं मुंबस्सा, जब जमीन बड़े जोर से हिला दी जाएगी, पहाड़ खूब चूरा चूरा कर दिए जाएंगे, तो वो हवा में बिखरे हुए गुबार जैसे हो जाएंगे। अल्लाह, ये क्यामत का हाल होगा। तो गैर मुस्लिमों को ऐनुल यकीन हासिल हो जाएगा कि क्यामत जिसका कुरान में जिक्र हुआ, क्यामत जिसका वादा अंबिया ने दिया, जिसका अंबिया ने बताया कि वो वाकई हो गई। अल्लाह अकबर। और मालूम हो जाएगा कि जो अल्लाह रसूल की नाफरमानी हम अच्छा काम समझ के कर रहे थे वो अच्छा नहीं था, जो हलाल और हराम की तमीज किए बगैर माल जमा कर रहे थे उन पर वाजे हो जाएगा, उन पर वाजे हो जाएगा कि उनकी पूछ गछ होनी है। अल्लाह अकबर।
अब क्यामत के दिन नदामत होगी, तमन्ना करेंगे काश सारी उम्र नेकी कामों में, नेकी के कामों में गुजारी होती, अल्लाह का तकर्रुब किया हासिल किया होता, काश यतीमों का माल ना खाया होता, गरीबों पर खर्च किया होता, नादारों पर खर्च किया होता, लूटमार ना की होती, डाका जनी ना की होती, छीन छपट ना की होती, भत्ता खोरी ना की होती, हराम जराए से माल ना कमाया होता, नकली दवाएं ना बनाई होती ना बेची होती, मिलावट ना की होती, जखीरा अंदोजी ना की होती, मंशियात का धंधा ना किया होता, सूद और रिश्वत का लेन देन ना किया होता, हराम काम ना किए होते, लेकिन उस दिन की नदामत अफसोस हसरत इंसान को काम नहीं आएगी, काम मालो जर वहां ना आएगा, गाफिल इंसान याद रख पछताएगा। क़यामत करीब और इसे हमें याद करना चाहिए, याद करते रहना चाहिए, फिर तैयारी भी करनी चाहिए। हजरत उबै बिन काब रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रात के दो तिहाई हिस्से गुजर जाते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते इरशाद फरमाते, लोगों अल्लाह को याद करो, अल्लाह को याद करो। क़यामत का पहला नफ़खा आन पहुंचा, दूसरा नफ़खा उसके पीछे होगा, मौत आ पहुंची है, मौत अपनी उन तकालीफ के साथ आ पहुंची है जो उसमें है, यानी क़यामत करीब है, जो करना है कर लो, मौत तुम्हारे सर पर खड़ी है, नेक अमाल में जल्दी कर लो। और आला हजरत रहमतुल्लाह ताला ले हमें समझाते हैं और बताते हैं, फरमाते हैं, उतरते चांद ढलती चांदनी जो हो सके कर ले, उतरते चांद ढलती चांदनी जो हो सके कर ले, अंधेरा पाक आता है, ये दो दिन की उजाली है, ये जवानी का चांद जल्द ढल जाएगा, जवानी दिन ब दिन ये घटती चली जा रही है, नेकियां कर ले, नेक अमाल कर ले, वरना बुढ़ापे का अंधेरा आ जाएगा, फिर तू आजिज़ो मजबूर हो जाएगा। सूरह फज्र आयत नंबर 22। وجاء ربك والملك صفا صفا, और तुम्हारे रब का हुक्म आएगा और फरिश्ते कितार दर कितार आएंगे। मैदान मैशर में आसमान के फरिश्ते, पहले आसमान, दूसरे आसमान, तीसरे आसमान, चौथे आसमान, पांचवें आसमान, छठे और सातवें आसमान के फरिश्ते आएंगे, दोजक के हर तबके पर मुकर्रर फरिश्ते आएंगे, जन्नत के मुख्तलिफ तबकात पर मुकर्रर फरिश्ते आएंगे, और क़यामत के रोज उनकी कितारें बनी होंगी। अल्लाह अकबर। इसी हालत में आवाज सुनाई दी जाएगी और लोग हिसाब की तरफ चल देंगे। अब जहन्नम को लाया जाए, जहन्नम को लाए जाने की कैफियत क्या होगी? कुरान पढ़ें, अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, कुरान पढ़ें, कुरान पढ़ें अल्लाह रसूल की याद आए, कुरान पढ़ें तो आखिरत की याद आए, जन्नत का तस्किरा कुरान में, जहन्नम का तस्किरा कुरान में, अल्लाह की मोहब्बत कुरान की बरकत से, रसूल पाक की मोहब्बत कुरान की बरकत से हासिल होगी, साहबा की शाने कुरान बताता है, अवलिया की शाने कुरान बताता है, जाहिरी बातनी गुनाह क्या है, कैसे बचना है कुरान बताता है, दुनिया की कामयाबी आखिरत की कामयाबी कुरान बताता है, औलाद के हुकूक क्या है कुरान बताता है, माँ बाप की शान व अजमत क्या है कुरान बताता है। पढ़े तो सही ना, पढ़ना भी तो आता हो, और सिर्फ पढ़ना नहीं है समझना भी है, समझना ही नहीं है अमल भी करना है, औरों को भी इसकी तालीमात की दावत दे। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, जहन्नम को लाया जाएगा। वो जी यौमइज़िन बिजहन्नम
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. और उस दिन जहन्नम लाई जाएगी, उस दिन आदमी सोचेगा और अब उसके लिए सोचने का वक्त कहां। वजी अयौमाइदिन बिजहन्नम, दोज़ख को लाया जाएगा किस अंदाज से, 70,000 लगामे होंगी। जानवरों को लगाम डालकर खींचते हैं ना, जहन्नम को लाने के लिए 70,000 लगामे, हर लगाम पर 70,000 फरिश्ते, अल्लाह अकबर, जहन्नम को खींचते हुए मैदान महशर में लाएंगे। और जहन्नम जोशो गजब के साथ होगी, सब लोग नफसी नफसी कहते होंगे सिवाय हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। आप या रब्बी उम्मती उम्मती फरमाते होंगे, आप या रब्बी उम्मती उम्मती अर्ज करेंगे अल्लाह की बारगाह में। जहन्नम अर्ज करेगी, ए सैयद आलम, आपका मेरा क्या वास्ता, अल्लाह ने आपको मुझ पर हराम कर दिया। जब ये आयत नाजिल हुई, अब मैंने पढ़ी आपने सुनी, कोई असरात मुरतब नहीं हुए। जब ये आयत नाजिल हुई तो मेरे अकाली सलातो व सलाम की मुबारक रंगत तब्दील हो गई, चेहरे से उसके असरात जाहिर हुए। सहाबे किराम वो बड़ा इस पर वो अजियत पहुंची, ये तकलीफ दे था कि अकाली सलातो सलाम की कैफियत कैसी हो गई। मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह तआला अन्हु को अर्ज किया गया तो मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह तआला अन्हु ने दोनों कांधों के दरमियान आकर आका को बोसा दिया। अर्ज की, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, क्या मामला पेश आया। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील आए थे, उन्होंने ये आयात तिलावत की, कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्ध दक्कन दक्का वजा रब्बुका वल मलक सफ्फन सफ्फा وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ। हाँ हाँ, जब जमीन टकरा कर रेजा रेजा कर दी जाएगी और तुम्हारे रब का हुक्म आएगा और फरिश्ते कितार दर कितार आएंगे और उस दिन जहन्नम लाई जाएगी। मौला अली मुश्किल कुशा रदी अल्लाह ताला उन्होंने अर्ज की, जहन्नम कैसे लाई जाएगी। फरमाया, 70,000 फरिश्ते उसे 70,000 लगामों से खींचते हुए लाएंगे और जहन्नम बिदक रही होगी कि उसको छोड़ दिया जाए कि मैदाने मैशर में जितने लोग जमा हैं सबको जला डाला। अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह तआला ले फरमाते हैं, जहन्नम को उस मकाम से लाया जाएगा जिसमें अल्लाह पाक ने जहन्नम को पैदा फरमाया, फिर उसे मैशर की जमीन के गिर्द घुमा दिया जाएगा। अब जमीन के चारों तरफ दोजख होगी, हर तरफ दोजख होगी। जन्नत में जाने का एक रास्ता होगा, वो है पुल सिरात, तलवार से तेज बाल से बारीक, हर नेको बदने गुजरना। अल्लाह अकबर। अल्लाह हजरत लिखते हैं, बीच में आग का दरिया हाइल, कसद उस पार है क्या होना, राह तो तैग पर और तलवों को गिला खार है क्या होना, पांव में कांटा चुभ जाता है बर्दाश्त नहीं होता और मुझे तलवार पर चलना पड़ेगा क्या होना है, पार जाना है नहीं मिलती नाव, जोर पर धार है क्या होना है, हाय बिगड़ी तो कहां आकर नाव, ऐन मुझ धार है क्या होना है, इस कड़ी धूप को क्यों कर झेलें, शोला सन नार है क्या होना। तो 70,000 फरिश्ते एक लगाम पर होंगे और 70,000 लगामे होंगी और जहन्नम को खींच कर लाया जाएगा। अब जहन्नम से गर्दनें निकलेंगी,
और जिसके बारे में अल्लाह पाक का हुक्म होगा ये गर्दनें, ये गर्दनें उसको पकड़ लेंगे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्यामत के दिन आग से एक गर्दन निकलेगी जिसकी दो आंखें होंगी जिनसे वो देखती होगी, दो कान होंगे जिनसे वो सुनती होगी, एक जबान होगी जिससे वो बोलेगी। वो क्या कहेगी? मुझे बेशक तीन किस्म के लोगों पर मुसल्लत किया गया है, हर सरकश जालिम पर, हर उस शख्स पर जो अल्लाह करीम के साथ किसी को पूजे। नंबर तीन, जानदार की तस्वीर बनाने वाले। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस हदीस पाक के तहत मिरात में लिखते हैं, पूरा सर या पूरा जिस्म अजाब के फरिश्ते का या आग का एक हिस्सा सर की शक्ल में होगा और ये बड़ा खतरनाक अजाब का फरिश्ता होगा। वो कहेगा तीन किस्म के मुजरिमों का अजाब मेरे सिपुर्द किया गया, जैसे बड़े सख्त मुजरिम के लिए हुकूमत एक मखसूस जत्था मुकरर करती है कि बड़ा मुजरिम उनके हवाले किया जाता है जो उन्हें सख्त सजा देता है, लोग उस जत्थे के नाम से डरते हैं। बहरहाल इस हदीस में वो जालिम बागी शख्स जो जानबूझकर हक का इनकार करे, तस्वीर साजों के लिए इंतहाई वईद है कि उनकी सजा बुत परस्तों की सजा के बराबर की गई है खुदा की पन। क्यामत के दिन गुनाहगार नेकी ना होने की वजह से हसरत ज़दा होगा। क्यामत के दिन नेकियों में सुस्ती करने वाला नेक अमाल की कमी की वजह से हसरत ज़दा होगा। क्या फरमाया गया? यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसानु व अन्ना लहुल ज़िक्रा। उस दिन आदमी सोचेगा और अब उसके लिए सोचने का वक्त कहां, हसरत ही हसरत होगी। अल्लाह अकबर। छोड़ दे दुनिया में ही गफलत, अरे कुछ ना काम आएगी कल हसरत तुझे, कल तो बस इकरार है और है सजा। काम आएगी ना कुछ आहो बुका, मुतमईनो क्यों कर है तू बैठा हुआ, मुतमईन क्यों कर है तू बैठा हुआ, खुल्द का जैसे तुझे मुजदा मिला। हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक नौजवान को हंसते हुए देखा, फरमाया नौजवान क्या तुझे मालूम हो गया तू पुल सिराज से पार लग जाएगा? कहा नहीं हुजूर। फरमाया तुझे मालूम हो गया तू जन्नत में जाएगा? अर्ज के हुजूर नहीं मालूम। फरमाए फिर हंसता क्यों है? अल्लाह अकबर। मुतमईन क्यों कर है तू बैठा हुआ, खुल्द का जैसे तुझे मुजदा मिला। क्या तेरा रखते सफर तैयार है, नेकियों की क्या बड़ी भरमार है, क्या यकीन तुझको हुआ इस बात का, खातिमा ईमान पर होगा तेरा। क्या तू है अंजाम से ही, जब तू है अंजाम ही से बेखबर, फिर भी क्यों सोया हुआ है बेखतर, हश्र की तपती हुई गर्मी को देख, फिर जरा अपनी ये हट दर्मी को देख, छोड़ दे ये गफलत ओ नादानिया, छोड़ दे ये गफलत ओ नादानिया, है मुशक्कत आज कल आसानिया, है मुशक्कत आज कल आसानिया। क़यामत के दिन गैर मुस्लिम अपने शिर्क पर कुफर पर शर्मिंदा होगा, तौबा करेगा तो उसे कहा जाएगा अब कहां याद करने का वक्त है, दुनिया में तू नसीहत कबूल नहीं करता था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सुफ़े किराम फरमाते हैं मुबारक बंदा वो है जो हर काम वक्त पर करे और वक्त टल जाने के बाद कफे अफसोस मलना, उल्टी सीधी आरजुएं करना, अपने आप को धोखा देना है। तो दुनिया में तोबा का मौका, बंदा तोबा करे गुनाहों से, कुफर की तोबा भी अल्लाह पाक कबूल फरमाता है, शिर्क की तोबा भी अल्लाह पाक कबूल फरमाता है, बड़े से बड़े गुनाह की तोबा अल्लाह पाक कबूल फरमाता है,
پھر وہ توبہ اور اس کے تقاضے معافی تلافی اس کے آگے وہ تفصیل ہے. اللہ اکبر. تو دنیا کے اندر نیک اعمال میں غفلت, عیش و عشرت, اب قیامت کے روز کیا کہے گا؟ سورہ فجر کی آیت نمبر 24, یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی, وہ کہے گا اے کاش میں نے اپنی زندگی میں کوئی نیکی آگے بھیجی ہوتی, کاش میں دنیاوی زندگی میں کچھ نیکیاں کماتا آگے بھیجتا, اے کاش میں نے دائمی یعنی ہمیشہ کی زندگی, دیکھیں دنیا فانی کہتے ہیں نا, کبھی یہ سنا ہے کہ آخرت فانی ہے؟ کبھی بھی نہیں سنا ہوگا, جو کہے گا وہ غلط ہی کہے گا. آخرت باقی اور ہمیشہ رہنے والی, دنیا فانی. تو حسرت کرے گا کہ کاش ہمیشہ کی زندگی کے لیے کچھ بھیجا ہوتا, ساری عمر فانی زندگی کے لیے کمائی کرتا رہا, خدا کو یاد نہ کیا. غیر مسلم جو پچھتائیں گے یہ بھی ان کے لیے عذاب کی ایک صورت ہوگی. اب سنیں اعلی حضرت کیا نصیحت فرما رہے ہیں, نہ چونکا دن ہے ڈھلنے پر تیری منزل ہوئی کھوٹی, ارے او جانے والے نیند یہ کب کی نکالی ہے. اور ایک جگہ اعلی حضرت فرماتے ہیں, کس بلا کی میں سے ہیں سرشار ہم, دن ڈھلا ہوتے نہیں ہوشیار. کیسی پیلی, سارا دن گزر گیا اب بھی تجھے ہوش نہیں آتا, تیری ساری زندگی غفلت میں گزر گئی, تو توبہ کی طرف نہیں آتا, اچھے اعمال کی طرف نہیں آتا, قبر و آخرت کی تیاری کی طرف نہیں آتا, یہ کیا پیلی, ہوش نہیں آ رہا. اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. سورہ فجر کی آیت نمبر 25 اور 26 میں کیا ارشاد ہوتا ہے؟ اللہ پاک اپنی پکڑ سے ڈراتا ہے. فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. تو اس دن اللہ کے عذاب کی طرح کوئی عذاب نہیں دے گا اور اس کے باندھنے کی طرح کوئی نہ باندھے گا. اللہ اکبر. جہنم میں آگ کی بیڑیاں ہوں گی, آگ کا مکان ہوگا, آگ کے کوڑے ہوں گے اور سانپ اور بچھو. اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. ان بطش ربک لشدید, بے شک تیرے رب کی پکڑ بہت سخت. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا, سمجھایا, ڈرایا, فرمایا اے لوگو اللہ پاک سے ڈرو, خدا کی قسم جو مومن دوسرے مومن پر ظلم کرے گا قیامت کے دن اللہ پاک اس ظالم سے انتقام لے گا. اللہ کا انتقام لینا کیسا ہوگا؟ اللہ کی پناہ, اسی کی پناہ. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ پاک ظالم کو ڈھیل دیتا ہے مگر جب اس کی پکڑ فرماتا ہے تو اس سے بچ نہیں سکتا. پھر ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ ہود کی آیت نمبر 102 تلاوت فرمائی, وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ. اور تیرے رب کی گرفت ایسی ہی ہوتی ہے جب وہ بستیوں کو پکڑتا ہے جبکہ وہ بستی والے ظالم ہوں, بے شک اس کی پکڑ بڑی شدید دردناک. اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. اب اللہ تبارک و تعالی کے مخلص بندے, ایمان والے, اچھے اعمال کرنے والے, فرائض و واجبات پر عمل کرنے والے, ان کے بارے میں رب کائنات سورہ فجر کی آیت نمبر 27 اور 28 میں کیا فرماتا ہے؟ یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی لربک راضیۃ مرضیۃ. اے اطمینان والی جان, اپنے رب کی طرف اس حال میں واپس آ کہ تو اس سے راضی ہو وہ تجھ سے راضی ہو. پہلے غیر مسلموں کے عذابات بیان کیے گئے اور اب ایمان والے جا
जिन्होंने ईमान के साथ जिंदगी गुजारी, अल्लाह पाक और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमा बरदारी के मुताबिक जिंदगी गुजारी, बड़े यकीन के साथ ईमान के साथ साबित कदम रहे, अल्लाह पाक के अहकामात के सामने सर झुकाते रहे, सर खमे तस्लीम। ऐसे लोगों से मौत के वक्त कहा जाएगा, ए इत्मीनान वाली जान, अपने रब की तरफ इस हाल में वापस आके तू उससे राजी हो, वो तुझसे राजी हो, फिर मेरे खास बंदों में दाखिल हो जा और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। अल्लाह अकबर। मौत के वक्त या क्यामत में जब लोग उठाए जाएंगे, उस वक्त बंदा मोमिन को यह कहा जाएगा, या फिर जन्नत में दाखिले के वक्त ईमान वालों को ये कहा जाएगा। हमारे आका मक्की मदनी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, देखिये मौत नेक को भी आनी है, बद को भी आनी है, ईमान वाले को भी आनी है, बेईमान को भी आनी है, नमाज पढ़ने वाले को भी मौत आनी है, बेनमाजी को भी मौत आनी है, निगाहों की हिफाजत करने वाले को भी मौत आनी है, बदनिगाही करने वाले को भी मौत आनी है, हलाल तरीके से कमाता खाता है इसको भी मौत आएगी, और जो हराम खाता है सूद और रिश्वत खाता है उसको भी मौत आएगी, माँ बाप का अदब एहतराम कहता है मरना इसमें भी है, और जो माँ बाप का अदब एहतराम इज्जत ताजीम तौकीर करता है मौत इसको भी आएगी, माँ बाप से बदतमीजी करने वाले को भी मौत आएगी, औलाद को दीन सिखाने वाले, हाफिज बनाने वाले, आलिम बनाने वाले, रसूल पाक का इश्क समझाने वाले, मोहब्बत सिखाने वाले, कुरान सिखाने वाले, औलाद को औलाद रसूल का मकाम और मर्तबा समझाने वाले, सहाबा की शान बताने वाले, अवलिया की शान बताने वाले, मौत उनको भी आएगी, अपनी औलाद को फुल मॉडर्न बनाने वाले मरेगी ये भी, दीन सीखे न सीखे मरना सबने, मस्जिद में आए या ना आए मरना सबने, कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। मगर मौत के वक्त मामला मुख्तलिफ होगा, नेक का कुछ है, बद का कुछ है, ईमान वाले का कुछ है, बे ईमान का कुछ है, जिससे अल्लाह राजी हो उसका मामला कुछ और होगा, और जिससे अल्लाह पाक नाराज होगा उसका मामला कुछ और होगा। मेरे आका मक्की मदनी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने फरमाया, अल मौजत अल मौजमुल औसत, हदीस नंबर 742, इरशाद फरमाया जब मोमिन की मौत का वक्त आता है, फरिश्ते रेशमी रुमाल लाते हैं, उस रेशमी रुमाल में मुश्क की खुशबू और फूलों के गुलदस्ते होते हैं, उसकी रूह यूं निकाली जाती है जैसे गूंधे हुए आटे में से बाल निकाला जाता है, पता भी नहीं चलता ना, फिर उससे कहा जाता है, ए इत्मीनान वाली जान, बारगाहे इलाही में एजाजात पाने के लिए, इनामात पाने के लिए इस हाल में निकल के अल्लाह पाक तुझसे राजी है और तू उससे राजी है। ईमान वाला, अच्छे अमल करने वाला, उसकी रूह निकाल कर मुश्क और फूलों पर फरिश्ते रखते हैं, रेशमी रुमाल में लपेट कर मकाम इल्लीयीन की तरफ रवाना कर देते हैं। काफिर की, गैर मुस्लिम की मौत कैसे आती है? अल्लाह हमारा ईमान सलामत रखे। गैर मुस्लिम की मौत कैसे आती है? फरिश्ते काली चादर लाते हैं जिसमें अंगारे होते हैं, उसकी रूह छटके से खींची जाती है, कहा जाता है खबीस जान तू अजाब और जिल्लत पाने के लिए इस हाल में निकल, अल्लाह तुझसे नाराज तू उससे नाराज, फिर रूह निकाल कर अंगारों पर रख दी जाती है, उससे खौलते हुए पानी की आवाज आती है, और उसी स्याह चादर में लपेट कर जहन्नम के निचले तबके की जानिब रवाना कर दी जाती है। अल्लाह हमारा ईमान सलामत रखे और हमें
दुनिया में भी और नजा में भी आफियत अता फरमाए। दे नजरो कब्रो हश्र में हर जा अमान या अल्लाह, दे नजरो कब्रो हश्र में हर जा अमान और दोजख की आग से बचा या रब्बे मुस्तफा। आमीन आमीन। तो ईमान वाले को कहा जाएगा ए इत्मीनान वाली जान, ईमान और अच्छे आमाल करने वाले को कहा जाएगा कि इस हाल में निकल के अल्लाह तुझसे राजी, वो तुझसे राजी। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। इत्मीनान वाली जान कौन सी है? जिसको ये यकीन है अल्लाह उसका रब है और वो रब के सामने आजिज है, वो नफ्से मुतमइन्ना है। और भी बहुत सारी तारीफात इसकी की गई। एक कौल ये है कि ये आयात हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हो के हक में नाजिल हुई। जब आयात नाजिल हुई तो सिद्दीक अकबर बारगाह रिसालत में हाजिर थे। आपने ये आया सुनी तो अर्ज की या रसूलल्लाह कितनी प्यारी बात है। कहा जाएगा इत्मीनान वाली जान अपने रब की तरफ वापस हो इस हाल में के वो तुझसे राजी, तू उससे राजी। यानी बंदा अपने रब की अता पर राजी और रब बंदे की इतात और फरमा बरदारी से राजी। कितनी प्यारी आयतें हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ए अबू बकर मौत के वक्त ये बात तुम्हें कही जाएगी। सुभान अल्लाह, क्या शान है सिद्दीक अकबर की। अल्लाह पाक इनके सदके हम पर भी करम फरमा। इत्मीनान वाली जान अल्लाह के मुखलिस बंदे, अल्लाह के फरमा बरदार बंदे, फराइज व वाजिबात पर अमल करने वाले बंदे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमा बरदारी के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाले बंदे, उनकी क्या शान है। क्या इरशाद होता है या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी लरब्बिकी रदियतन मरदिया فادخلي في عبادي وادخلي جنتي। ए इत्मीनान वाली जान अपने रब की तरफ इस हाल में वापस आ कि तू उससे राजी हो, वो तुझसे राजी हो। فادخلي في عبادي फिर मेरे खास बंदों में दाखिल हो जा। وادخلي جنتي और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। लेकिन जन्नत में दाखिले से पहले क्या कहा जा रहा है, फदखुली फी इबादी मेरे खास बंदों में दाखिल हो जा। जो अल्लाह के खास बंदे हैं, नेक बंदे हैं, अल्लाह रसूल से मोहब्बत करने वाले, ईमान लाने वाले, अल्लाह रसूल के फरमा बरदार बंदे, इनकी सोहबत जिनको मिल जाए उनके दिल रोशन हो जाते हैं। उनके दिलों से तकब्बुर, हसद, कीना, बुग्ज, दुनिया की मोहब्बत वगैरह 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 बातनी अमराज दूर हो जाते हैं और ये अल्लाह वाले अल्लाह से मिला देते हैं, जन्नत में पहुंचा देते हैं। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले। अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। सुभान अल्लाह। इमाम राजी रहमतुल्लाह ताला ले वादियतम मर्दिया इसके बारे में फरमाते हैं, तू सवाब से राजी है और तूने दुनिया में जो नेक आमाल किए हैं इनकी वजह से तू अल्लाह के नजदीक मर्दिया और पसंदीदा है। फदखुली फी इबादी का मायना है तू मेरे मुकर्रब बंदों में शामिल हो जा। सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक करम फरमाए अपने हबीब के सदके में हमारा ईमान सलामत रहे और अल्लाह पाक हमें
नफ्स मुतमइन्ना नसीब फरमाए और अल्लाह पाक हमें अपनी मुलाकात का शौक अता फरमाए और अल्लाह पाक हमें जो उसका फैसला है उस पर राजी रहने की तौफीक अता फरमाए, जो वो हमें अता करता है उस पर हम कनाअत करें, अल्लाह हमें ऐसी सआदत अता फरमाए। अल्लाह अकबर। नफ्स मुतमइन्ना, नफ्स की तीन हालतें और कैफियात जो हैं वो उलमा ने बयान की। नफ्स अम्मारा, इसका भी कुरान पाक में जिक्र है। नफ्स लवामा, इसका भी कुरान पाक में जिक्र है। और नफ्स मुतमइन्ना, इसका भी कुरान पाक में जिक्र है। नफ्स अम्मारा क्या है? बुराई का ही मशवरा देता है, बुराई का मशवरा देता है। और नफ्स लवामा क्या है कि जब इंसान से कोई खता हो जाती है तो कुछ जमीर झंझोड़ता है कि ये क्या हरकत की, खैर औरत को देखना तेरे हक में सही था, ये क्या हरकत की, सोशल मीडिया पर तू तो नाच सुनने के लिए आया था, ये बदनी का ही क्या कर रहा है, ये फाहिशा औरतों को क्यों देख रहा है, नफ्स मलामत करता है, माँ के सामने बदतमीजी, ये पैदा करते हुए मरने लगी थी, ये मरते मरते बची थी, साल हा साल तेरी परवरिश की, शर्म नहीं आती, नफ्स एहसास दिलाता है, नफ्स लवामा, बाप से आंखें मिलाता है, नफ्स लवामा एक्टिव हो जाता है, तवज्जो दिलाता है, सूद रिश्वत का लेन देन, ओहो तौबा अस्तगफिरुल्लाह, नफ्स लवामा एहसास मलामत करता है जमीर, इंसान गुनाह से बच जाता है। नमाज के वक्त में सो रहा है, उठ नमाज पढ़, नफ्स लवामा मलामत करता है, नमाज कजा कराने से बचाता है। खैर, नफ्स अम्मारा बुराई का मशवरा देता है और इसकी कैफियत बदलती रहती है। नफ्स लवामा वो एहसास दिलाते कि ये क्या किया, ये क्या करने लगा। और नफ्स मुतमइन्ना, सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक नसीब फरमाए, ये समझें कि नेकी की तरफ ही लेके जाता है, नेकी का ही मशवरा देता है, अल्लाह हमें नसीब फरमाए। और जिससे नफ्स मुतमइन्ना नसीब हो गया उसे कहा जाएगा ए इत्मीनान वाली जान, अपने रब की तरफ पलट इस हाल में कि अल्लाह तुझसे राजी तो अल्लाह से राजी और मेरे खास बंदों में दाखिल हो जा और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक हमें नफ्स अम्मारा की बुराई से बचाए और नफ्स लवामा और नफ्स मुतमइन्ना फिर नसीब करे, यानी अल्लाह के नेक बंदे अल्लाह के जिक्र से सुकून पाते हैं, ये नफ्स मुतमइन्ना वाले हैं, मुसीबत आती है सब्र करते हैं, ये नफ्स मुतमइन्ना वाले हैं, अल्लाह पाक राहत अता फरमाता है ये शुक्र करते हैं, ये नफ्स मुतमइन्ना वाले हैं, हर हाल में अपने रब से राजी हैं, थोड़ा भी इनाम मिलता है थोड़ा रिस्क मिलता है अल्लाह से राजी रहते हैं, हर हाल में इनकी यही धुन होती कि मेरा रब मुझसे राजी हो जाए, तो अब रब तबारक व तआला भी उनके थोड़े अमल पर उनसे राजी हो जाता है और अपने इनामात से अपने इन बंदों को राजी करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नफ्स अम्मारा उल्टी उल्टी सुझाता है, गुनाहों की तरफ बुलाता है, बेअमली की तरफ लाता है, कैसे जान छुड़ाएं? या गफ्फार, हमारे यहां नाम भी रखा जाता है अब्दुल गफ्फार, गफ्फार अल्लाह तबारक व तआला का सिफाती नाम, या गफ्फार पढ़ता रहे, या गफ्फार, या गफ्फार, या गफ्फार, या गफ्फार, या गफ्फार, या गफ्फार, जो ये हमेशा पढ़ता रहेगा अल्लाह तबारक व तआला नफ्स की बुरी ख्वाहिशात से उसको छुटकारा अता फरमा देगा। आसान वजीफा है ना भाई, ना मुफ्त में है ना, क्या पढ़ना है? या गफ्फार, या गफ्फार, या गफ्फार, या गफ्फार, या गफ्फार, या जिक्रुल्लाह है ना, अल्लाह का जिक्र है। और नफ्स की बुरी ख्वाहिशात से भी हम बचेंगे, इसी तरह
नफ्स अमारा के हाथों गिरफ्तार हो गए। अल्लाह वजीफा करें, या खबीर या खबीर या खबीर या खबीर या खबीर, इंशा अल्लाहुल करीम नफ्स अम्मारा जो हमें गुनाह करवाता है अल्लाह की रहमत से हमें उससे तहफ्फुज़ नसीब हो जाएगा। नफ्सों शैतान हो गए गालिब, अल्लाह नफ्सों शैतान हो गए गालिब, बुरे बुरे मशवरे दे, उल्टे उल्टे मशवरे दे, अल्लाह की बारगाह में दुआ कर ताकि उसके बुरे मशवरों से बचे। इसी तरह बारगाह रिसालत में इस्तिगासा करें, सरवरे दीन लीजिए अपने नातवानों की खबर, सरवरे दीन लीजिए अपने नातवानों की खबर, खबर नफ्सो शैतान सैयदा कब तक दबाते जाएंगे, नफ्सो शैतान सैयदा कब तक दबाते जाएंगे। अल्लाह पाक हमसे राजी हो, हमारा ईमान सलामत रहे। काश हम आशिक के कुरान बन जाएं, हम कुरान पढ़ा करें, हम कुरान पढ़ा करें, हम कुरान पढ़ा करें। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी कुरान पढ़ाती भी है और कुरान की तालीमात पर अमल करने का मदनी इन्वायरमेंट भी फराहम करती है। कुरान में नमाज का हुक्म है तो दावत इस्लामी के दीनी माहौल में जो आ जाता है तो अल्लाह के इस हुक्म व अकीमुस्सला नमाज कायम करो, उस पर देखें उसको अमल करना आसान हो जाता है। जब नमाजी दोस्त होंगे तो नमाजी बनना आसान हो जाएगा, दुरूद पाक की कसरत करने वाले दोस्त होंगे तो दुरूद पाक की कसरत करना आसान हो जाएगा, दाढ़ियों वाले दोस्त होंगे तो इस सुन्नत रसूल पर अमल करना आसान हो जाएगा, इमामे वाले दोस्त होंगे तो इमामे की सुन्नत पर अमल करना आसान हो जाएगा, जब जुल्फों वाले दोस्त होंगे तो जुल्फों पर अमल करना आसान हो जाएगा, जब आशिकाने रसूल को हम दोस्त बनाएंगे तो इंशाल्लाह हम भी आशिके रसूल बन जाएंगे, मुत्तकी परहेजगारों को दोस्त बनाएंगे तो हम भी मुत्तकी और परहेजगार बन जाएंगे, जब कुरान पढ़ने वालों को दोस्त बनाएंगे तो इंशाल्लाह हम भी आशिके कुरान बन जाएंगे। दावत इस्लामी कुरान ऑनलाइन भी पढ़ा रही है, फिजिकली भी पढ़ाया जा रहा है, बच्चों को भी पढ़ाया जा रहा है, बच्चियों को भी पढ़ाया जा रहा है, इस्लामी भाइयों को भी, इस्लामी बहनों को भी, अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ कोर्सेज भी हो रहे हैं और साथ ही साथ माशाल्लाह फहमे कुरान, कुरान को समझाने के लिए मारिफतुल कुरान तो दाऊद इस्लामी के मकतबतुल मदीना ने शाये किया। इसको पढ़ें, कुरान का लफ्जी तर्जमा और मजीद उसमें बा मुहावरा तर्जमा भी है, मुख्तसर तफसीर भी है। कुरान को समझें, तफसीर सिरातुल जिनान लें, पढ़ें। अमीर अल सुन्नत फरमाते हैं कि इस दौर की उर्दू जबान की सबसे अजीम तफसीर है तफसीर सिरातुल जिनान, अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लें। याद रखें, एक आयत समझ कर पढ़ना पूरा कुरान बेसमझे पढ़ने से ज्यादा फजीलत रखता है। एक आयत रोजाना चंद आयतें हम तफसीर सिरातुल जिनान से पढ़ लें, माशाल्लाह तफसीर तालीमुल कुरान भी आ गई, तफसीर इफामुल कुरान भी मौजूद है, हाशिया है।
देखिए कितने तफसीर खजानुल इरफान भी मौजूद है, तफसीर नूरुल इरफान मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह की। जब आपने ये तफसीर लिखी तो उस वक्त के बड़े बड़े उलमा ने आपको टाइटल क्या दिया? हकीमुल उम्मत। हकीमुल उम्मत का आपको टाइटल मिला। तफसीर नूरुल इरफान मक्तूबतुल मदीना ने शाये नहीं की, अहले सुन्नत के मकातिब से मिल जाती है, मक्तूबों से मिल जाती है, लेके उसको पढ़े। अल्लाह हमें नसीब करे, अल्लाह हमें नसीब करे। आज जब हम आखिरत से, मौत से, क्यामत से गाफिल हैं, जन्नत और दोजक के तस्करे करने सुनने से गाफिल हैं, पढ़ने से गाफिल हैं, तो फिर ठीक है, फिर अस्तगफिरुल्लाह हराम खोरी, अस्तगफिरुल्लाह बेहयाई और हेर फेर, कत्लो गारत गिरी, मोबाइल छीन रहे, मार रहे, दिल आजारियां करें, ये कुछ होगा ना? आखिरत तो याद ही नहीं आ रही। जब कुरान पढ़ेंगे इंशाल्लाह मेरे रब का कलाम आखिरत को याद दिला देगा। अल्लाह पाक नसीब फरमाए और हमें कुरान पढ़ने की, कुरान समझने की, पढ़ते रहने की, समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इबादत में, तिलावत में, रियाजत में लगा दे दिल अल्लाह। इबादत में, तिलावत में, रियाजत में लगा दे दिल रसूल पाक का सस्ता। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह आज जुमेरात है, कल जुम्मा है। हफ्ते को रात तकरीबन 9:15 बजे हस्ब मामूल मदनी चैनल पर लाइव हफ्तावार मदनी मुजाकरा होगा। शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास सत्तार कादरी दामत बरकातुल्लाह अलैहा सवालात के जवाबात इनायत फरमाएंगे। तमाम आशिकान रसूल हाजरीन और नाजरीन मदनी मुजाकरे में खुद भी शिरकत फरमाएं और दूसरों को भी इसकी दावत दें। अमीर अहले सुन्नत हर हफ्ते किसी रिसाले को पढ़ने की तरगीब दिलाते हैं और उसका ऐलान होता है मदनी मुजाकरे में। तो हफ्ते को रोज जो मदनी मुजाकरे में ऐलान होगा रिसाले का, उसका नाम है क्या तंगदस्ती भी नेमत है। ये रिसाला खुद भी पढ़िए, दूसरों को भी तरगीब दिलाइए। जो व्हाट्सएप वगैरह सोशल मीडिया यूज करते हैं, अल्लाह की रजा के लिए, सवाब के लिए रिसाला आप शेयर करें, अपने फैमिली के ग्रुप्स के अंदर, दोस्तों के ग्रुप्स के अंदर इसको शेयर करें, इंशाल्लाह आपको सवाब मिले। हज के महीने जारी हैं। अमीर अहले सुन्नत की बहुत ही प्यारी किताब रफीकुल हरामैन, ये आप हासिल करें या जो जा रहे हैं हज पर उनको तोहफतन पेश करते हैं। बड़े साइज वाली 330 रुपए की और छोटे साइज वाली जो है इसका हदिया 240 रुपए है। और इस किताब को आप मकतबतुल मदीना से खरीदें और पढ़ें, औरों को भी दें। और दावत इस्लामी की ई इस्लामी बुक लाइब्रेरी, उससे फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब हम हफ्तावार इज्तिमा के मामूल के जो 6 दुरूद हैं और 2 दुआएं हैं और 2 अहादीस इंशाल्लाह पढ़ेंगे सुनेंगे। बुजुर्गों ने फरमाया जो शख्स हर शब जुम्मा, जुम्मा और जुम्मे रात की दरमियानी रात इस दुरूद शरीफ को पाबंदी से 1 मरतबा पढ़े, मौत के वक्त सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत करेगा, कब्र में दाखिल होते वक्त भी ज्यारत करेगा, यहाँ तक के वो देखेगा कि सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कब्र में अपने रहमत भरे हाथों से उतार रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हफ्तावार इज्तिमा में ये दुरूद पाक पढ़ाया जाता है। जो मदनी चैनल के नाजरीन लाइव हफ्तावार इज्तिमा में शिरकत करते हैं तो इज्तिमा की बरकत से ये दुरूद पाक भी पढ़े जाते हैं, वरना सुस्ती हो जाती है। इसी तरह जो पाकिस्तान में
595 मकामात पर इज्तिमात होते हैं कम हो गए, उनमें जिनकी शिरकत होती है वो भी दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। दुनिया भर में भी अल्हम्दुलिल्लाह इज्तिमात दावत इस्लामी के होते हैं। अब जो शिरकत नहीं करते वो पढ़ तो सकते हैं लेकिन सुस्ती हो जाती है, तो आइए हम ये दुरूद पाक पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम वबारिक वबारिक अला अला सय्यिदिना सय्यिदिना मुहम्मदिन मुहम्मद النبي النبي الأمي الأمي الحبيبي الحبيبي العالي العالي القدري القدري العظيم العظيم الجاه الجاه وعلى وعلى آله آله وصحبه وصحبه وسلم وسلم حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا जो शख्स ये दुरूद पाक पढ़े अगर खड़ा था तो बैठने से पहले और बैठा था तो खड़े होने से पहले उसके गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे। आप भी पढ़ लीजिए अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन जो ये दुरूद पाक पढ़ता है उस पर रहमत के 70 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आप भी पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अल्लामा अहमद साबिर रहमतुल्लाही अलैह बाज़ बुजुर्गों से नकल करते हैं इस दुरूद शरीफ को एक बार पढ़ने से 6,00,000 दुरूद शरीफ पढ़ने का सवाब हासिल होता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अददा मा फी इल्मिल्लाही सलातन दाइमतन बिदवामी मुल्किल्लाह। एक दिन एक शख्स आया तो हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपने और सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु अन्हु के दरमियान बिठा लिया। इससे सहाबा किराम अलैहिम रिदवान को हैरत हुई कि ये कौन बड़े मर्तबे वाला शख्स है। जब वो चला गया तो सरकार अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया ये जब मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो यूं पढ़ता है। आप भी पढ़ लीजिए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु वतर्दा। शाफ़े उम्म सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का अज़मत वाला फरमान है जो शख्स यूं दुरूद पाक पढ़े उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब हो जाती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अंज़िलहु अल मुकर्रबा इंदका यौमल क़ियामा। हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया इसको पढ़ने वाले के लिए 70 फरिश्ते 1,000 दिन तक नेकियां लिखते हैं। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुआ अहलुह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसने इस दुआ को 3 मर्तबा पढ़ा गोया उसने शबे कद्र हासिल कर ली। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्हलीमुल करीम सुबहानल्लाही रब्बिस्समावाती अस्सबई वरब्बिल अर्शिल अज़ीम ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्हलीमुल करीम सुबहानल्लाही रब्बिस्समावाती अस्सबई वरब्बिल अर्शिल अज़ीम ला इलाहा इल्लल्लाहु
الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک اللہ پاک ہر جمعہ کی رات کے شروع سے لے کر آخر تک اور ہر رات کے آخری تہائی حصہ میں دنیا کے آسمان پر تجلی فرماتا ہے اور فرشتے کو حکم دیتا ہے جو یہ اعلان کرتا ہے، ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کو عطا کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ میں اس کی توبہ قبول کروں، ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ اس کو بخش دوں، اے نیکی کے چاہنے والے نیکی کے کام میں جلدی کر، اور اے گناہ کے چاہنے والے گناہ کرنے سے باز آ جا. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص جمعہ والے دن فجر کی نماز سے پہلے 3 مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا واتوب الیہ پڑھے، اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کی جھاگ سے زیادہ ہوں. انشاءاللہ الکریم ذکر ہوگا اور ذکر کے بعد دعا ہوگی اور پھر اذان عشاء ہوگی اور جماعت عشاء ہوگی. گنبد خضرا کا تصور باندھ کر مل کر 11 مرتبہ درود پاک میں شامل ہو جائیے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. ان شاء الله الكريم مدنی مذاکرہ جو ہے اس کا آغاز 9:30 بجے ہوگا ان شاء الله الكريم. کعبۃ اللہ شریف کا تصور باندھ کر مل کر اللہ پاک کے ذکر میں شامل ہو جائیے. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلا الله
illallah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam اذكر الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله الحمد لله رب العالمين
والسلام على خاتم النبيين جزا الله عنا محمدا ما هو أهل يا الله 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 يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واغفر وارحم واغفر وارحم واغفر وارحم واغفر وارحم واغفر وارحم واغفر وارحم وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين اے سارے جہاں کے خالق مالک پروردگار نعمتیں دینے والے عزتیں دینے والے کرم فرمانے والے فضل فرمانے والے عنایت فرمانے والے اے ہمیں پیدا کرنے والے نعمتیں دینے والے ایمان دینے والے اپنے گھر میں آنے کی توفیق دینے والے دعا مانگنے کا شرف دینے والے مولا کتنا بڑا شرف ہم گندے بندے اپنی گندی زبان سے تیرا پاک نام لیتے ہیں کتنا کرم ہے کہ تو نے ہاتھ اٹھانے کی دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائی اے اللہ کریم بلا کر واپس خالی نہیں لوٹاتے مغفرت سے ہماری جھولیاں بھر دے بخشش سے ہماری جھولی بھر دے ایمان کی سلامتی سے ہماری جھولی بھر دے اچھے اخلاق سے ہماری جھولی بھر دے رزق حلال سے ہماری جھولی بھر دے تقوی سے ہماری جھولی بھر دے عشق رسول سے ہماری جھولی بھر دے عشق قرآن سے ہماری جھولی بھر دے نمازوں کا ذوق شوق عطا فرما دے اللہ تیرے گھر پر آئے تیرے در پر حاضر ہے مولا تیرے در پر حاضر ہے مالک سب کو نعمتیں دینے والے ایمان کی سلامتی کی نعمت عطا فرما دے اللہ آج ہم نے سنا غیر مسلموں کا برا حال ہوگا اللہ ہمارا ایمان سلامت رہے ہمارا ایمان سلامت رہے ہمارا ایمان سلامت رہے ایمان کو برباد کرنے والے اعمال سے بچا مولا یا اللہ ہر اس عمل کی توفیق دے ہر اس عمل کی توفیق دے جو ایمان کی مضبوطی کا باعث بنے ہر اس عمل کی توفیق دے جو تیری رضا کا باعث بنے ہر اس عمل کی توفیق دے مولا کہ ہم داخل جنت ہو جائیں اے اللہ اس جنت میں داخل عطا فرما جس میں تیرا دیدار ہوگا اللہم ارزقنی لذت نظری
इला वजहिकल करीम व शौका इला लिकाइक व शौका इला लिकाइक। या अल्लाह हमें अपने दीदार की लज्जत अता फरमा, मुलाकात का शौक अता फरमा, बोला अपनी मुलाकात का शौक अता फरमा। बोला कब तक जिएंगे मौला, यकीनन मौत लिखी है तूने, ऐ पैदा करने वाले तूने मौत मुकद्दर की है, ईमान वाली मौत अता फरमा, आफियत वाली मौत अता फरमा, वो मौत अता फरमा कि तेरे भेजे हुए फरिश्ते कहें या अय्यतुहन नफ्सुल मुत्मइन्ना इरजी इला रब्बिकी राधियतन मर्दिया। ये अल्लाह काबले रश्क मौत फरमा, इबरत वाली मौत से बचा। मालिक मालिक मौत तो आनी है, ईमान के साथ आए, आफियत के साथ आए, तेरी याद के साथ आए, फरिश्तों की बिशारत के साथ आए, जन्नत की खुशखबरी के साथ आए, तेरी मुलाकात के शौक के साथ आए। काश मदीने में आए, महबूब के जलवों में आए। अल्लाह हमारा जनाजा मदीने में पढ़ाया जाए, हमको जन्नतुल बकी में दफनाया जाए। ए हमारे पाक परवरदिगार, ए अताएं करने वाले, ए मुरादें पूरी करने वाले, हमारी मुराद पूरी फरमा दे। ना हम मालो जर ऐ खुदा मांगते हैं, तूने दिया हुआ है, ना हम मालो जर ऐ खुदा मांगते हैं, ना हस्तिये शौकत नुमा मांगते, फकत तुझसे एक ये दुआ मांगते हैं, दरे मुस्तफा पर कजा मांगते हैं, दरे मुस्तफा पर कजा मांगते हैं। ए पाक परवरदिगार, हज की सआदत मुकद्दर फरमा दे, काबे की ज्यारत मुकद्दर फरमा दे, काबे का तवाफ मुकद्दर फरमा दे, सफा और मरवा की सई मुकद्दर फरमा दे, अराफात का वकूफ मुकद्दर फरमा दे, मुज़दलिफा का वकूफ मुकद्दर फरमा दे। ए हमारे प्यारे नबी के प्यारे खुदा, सफरे मदीना नसीब फरमा दे, गुम्बरे गुम्बदे खजरा का जलवा मुकद्दर फरमा दे। इलाही दिखा दे जमाले मदीना, इलाही दिखा दे जमाले मदीना, करम से पूरा सवाले मदीना। कैसी बस्ती है जहां दिन रात छमा छम तेरी रहमत बरसती है। ए रब्बे कायनात, ए खाली के कायनात, ए अमराज से शिफा देने वाले, तेरे बंदे तेरी बंदियां
न जाने कहां कहां किस किस जरिए से दुआ में शामिल है। शिफाएं अता फरमा दे, शिफाएं अता फरमा दे, गुनाहों के मरज भी दूर कर दे, जाहिरी मरज भी दूर कर दे, बातनी मरज भी दूर कर दे, ए अल्लाह जिस्मानी अमराज से भी शिफाएं अता फरमा दे, ए नेमतों की बर्दाश्त, ए नेमतों की बारिश करने वाले मालिक मौला बीमारों को शिफा अता फरमा दे, कैंसर के मरीजों को शिफा अता फरमा दे, जिगर के मरीजों को शिफा अता फरमा दे, हेपेटाइटिस सी और बी के मरीजों को शिफा अता फरमा दे, पीलिया और यरकान के मरीजों को शिफा अता फरमा दे, आंखों के मरज में मुब्तिला मरीजों को शिफा अता फरमा दे, दिमागी अमराज वालों को शिफा अता फरमा दे, कमर दर्द, जिस्म दर्द, गुर्दों के मसाइल, तरह तरह के मसाइल मौला, हॉस्पिटल के चक्कर और डॉक्टरों की फीसों से बचा ले मौला, ये अल्लाह करम फरमा, महबूब का सदका इतना अता फरमा के मांगना ना पड़े मौला, शर्म आती है अल्लाह, मखलूक की बारगाह में मखलूक के सामने हाथ फैलाने से बचा मौला, हमारा हाथ तेरी बारगाह में उठा हुआ, हमारा हाथ तेरी बारगाह में फैला हुआ है मौला, मुरादे तू ही अता फरमा, महबूब के सदके में अता फरमा और इतनी अता फरमा, मोहताजी दूर हो जाए मौला, गुजारा पूरा हो जाए मौला, बच्चियों के मामला ठीक हो जाए, बच्चों के मामला ठीक हो जाए, बेघर घर वाले हो जाए, ए अल्लाह कितने तेरे बंदे हैं, मकान का किराया नहीं दिया जाता मौला, करम कर मालिक, एहसान फरमा, तू एहसान करने वाला है, तू हन्नान, तू मन्नान, तू करम करने वाला, तू करीम है मौला, तू रहमान है मौला, लाज रख ले अपने गुनाहगार बंदों की मौला, मोहताजी से बचा, दर दर की ठोकरों से बचा, ए अल्लाह हमें दीनदार बना, पक्का नमाजी बना, नेकी की दावत देने वाला बना, या अल्लाह बड़ों का अदब और छोटों पर शफकत करने वाला बना, अखलाक अच्छे कर दे मौला, जबान अच्छी कर दे मौला, नजर अच्छी कर दे मौला, ख्याल अच्छे कर दे मौला, एहसास अच्छे कर दे मौला, महबूब की नीची नजरों का सदका हयात फरमा दे अल्लाह, कुन की जबान की वो जबान जिसको सब कुन की कुंजी कहें, वो जबान का सदका फजूल बातों से बचा, या अल्लाह करीम अमीर अहले सुन्नत का साया हमारे सरों पर दराज फरमा, या अल्लाह इनको सेहत व आफियत अता फरमा, इनकी औलाद की खैर फरमा, खलीफा अमीर अहले सुन्नत की खैर फरमा, अमीर अहले सुन्नत की रूहानी औलाद की खैर फरमा, सदा पीर मुर्शिद रहे मुस्कुराते रजा का वसीला दुआ सुन्नत का मुतीउ फरमा बरदार बना, दावत इस्लामी के हर मुबल्लिग और मुबल्लिगा की खैर फरमा, जो दावत इस्लामी के दीनी कामों में तावुन करते हैं माल के जरिए, वक्त के जरिए, हिमायत के जरिए, उनको दीन और दुनिया की बरकतें अता फरमा, कहते रहते हैं दुआ के वास्ते बंदे तेरे, कर दे पूरी आरजू, कर दे पूरी आरजू हर बेकसो मजबूर की, मौला करीम तमाम उलमाए अहले सुन्नत और मशायख अहले सुन्नत का साया आफियत के साथ हमारे सरों पर कायम फरमा, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم.
صلاه وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. तुम्हारे करते हैं सब किनारा, बस एक तुम ही हो यार, तुम पर सलाम है हरदम मेरे शफीए महशर, तुम पर सलाम हरदम अब الحبيب صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم بلغنا رمضان بصحة وعافية.
آمین. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اذان عشاء ہوگی, جماعت عشاء ہوگی, اس کے بعد حلقے لگیں گے. اسلام بھائی رات نیکیوں میں گزاریں گے, اٹھ کے تہجد پڑھیں گے انشاءاللہ الکریم. پھر دعائے تہجد ہوگی, اذان فجر ہوگی, اس کا جواب دیا جائے گا. فجر کے لیے اسلام بھائیوں کو جگایا جائے گا فجر با جماعت, اور اس کے بعد تفسیر سننے سنانے کا حلقہ, اشراق و چاشت کے بعد صلاۃ و سلام پر اجتماع کی تکمیل ہوگی. اللہ پاک مکمل اجتماع میں شرکت کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تیری رحمتوں کا دریا